नमस्कार जी, मैं अश्वनी शर्मा and she is my wife Neena Sharma. So after retiring from Indian Oil, we thought of having a good property in Noida. But the basic reason of selecting this property was basically since we are retirees, so we wanted to be in this basically the property should be located in the center of Noida. एम्बियंस टाइवर्टन जो है वो एक ऐसी प्रॉपर्टी है जहाँ पर हम लोग आराम से रह सकेंगे और आसपास सब कुछ है यहाँ पे और बहुत अच्छा एनवायरनमेंट लगा है। अंदर आने के बाद एकदम पॉजिटिविटी लगती है इस प्रॉपर्टी में आने के बाद। स्पेशली अब जब हमने शिफ्टिंग शुरू की है यहाँ की, तो हमने देखा है कि यहाँ की मैनेजमेंट जितने भी यहाँ पर लोग सब इतने हेल्पफुल है। प्रोजेक्ट में हमें कुछ भी चाहिए, कोई भी हेल्प चाहिए, एकदम से हमारी हेल्प करते हैं परिवार की तरह। तो ये बहुत बड़ी बात होती है। प्रोजेक्ट तो बहुत होते हैं, लेकिन एक पारिवारिक एटमॉस्फेयर मिलना और परिवार जैसे लोगों का साथ में जुड़ना बहुत मुश्किल होता है, और वो भी मैनेजमेंट लेवल पे। तो वो हमें बहुत अच्छा लगा टाइवर्टन का स्पेशली।